जय श्री श्याम, राधे राधे। कैसे हैं आप सभी। आज का मौसम बहुत ही अच्छा हो रहा था बारिश का, तो मैंने सोचा आज बनाते हैं गर्मा गर्म आलू वड़ा। इसके लिए हम एक फ्राई पैन लेंगे, उसमें तेल डालेंगे, तो थोड़ी सी राई, कड़ी पत्ता और बारीक कटी हुई हरी मिर्ची को ऐड करेंगे। जब हमारी मिर्ची हल्की सी भून जाए तब इसमें हम कुछ बेसिक मसाले ऐड करेंगे, जैसे धनिया पाउडर, हल्दी, लाल मिर्ची। इन सभी को डालने के बाद हम इसमें उबले हुए आलू ऐड करेंगे। आलूओं को मैंने पहले ही बॉईल करके रख लिया था। इसे बारीक मैश करके इन मसालों में ऐड करेंगे। जब हमारे सभी मसाले अच्छे से मिल जाएं, तब हम इसमें स्वादानुसार नमक, थोड़ा सा अमचूर पाउडर और इन सभी को हम अच्छी तरह से मिला लेंगे। जब हमारे नमक और अमचूर पाउडर मसाले में अच्छी तरह मिल जाएं, तब हम इसमें थोड़ा सा बारीक कटा हुआ हरा धनिया ऐड करेंगे। हरे धनिए को भी इसमें अच्छी तरह मिला के अब हम इसे साइड में रख देंगे ठंडा होने के लिए। जब तक हमारा आलू ठंडा होता है तब तक हम उसके लिए बैटर बना लेते हैं। हम एक बाउल में हम थोड़ा बेसन लेंगे, उसमें थोड़ी सी हल्दी, थोड़ी सी लाल मिर्ची, स्वाद अनुसार नमक और थोड़ा सा अजवाइन ऐड करेंगे। इसमें आप चाहें तो बेकिंग पाउडर या बेकिंग सोडा भी ऐड कर सकती हैं, ऑप्शनल है। मैंने यहाँ बेकिंग सोडा का यूज़ नहीं किया है। अब इसे थोड़े थोड़े पानी डाल के अच्छी तरीके से एक स्मूथ सा बैटर तैयार कर लेंगे। जब हमारा बैटर बन के तैयार हो जाए, हमने जो आलू को ठंडा करने के लिए रखा था उसके छोटे छोटे पेड़े बना लेंगे और इस बैटर में डाल देंगे। गोलों को अच्छी तरह बेसन में लगाने के बाद हम इसे कढ़ाई में फ्राई कर लेंगे। हमारा तेल भी अच्छी तरह गर्म हो गया है। अब हम इसमें एक एक करके इन सभी आलू वड़ों को तल लेंगे। बारिश के मौसम में कुछ ऐसे ही खाने का मन होता है ना। मेरा तो होता है। आप सबका कैसा क्या खाने का मन होता है प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। लो, अब हमारे बड़े भी बन के तैयार हो गए हैं। उसे आप हरी चटनी या सॉस के साथ सर्व करें, बहुत ही टेस्टी लगता है। मैं तो जा रही हूँ खाने के लिए, आप लोग भी जल्दी जल्दी से खा लीजिए। राधे राधे।